नमस्कार मित्रों, YouTube चैनल चोखानी क्रिएशन को देखने सुनने वाले सभी मेरे शुभचिंतकों मित्रों को प्रणाम, नमस्कार और जय श्री श्याम। तो आइए, सर्दियों का मौसम है और ठंडक में सर्दी, खांसी, जुकाम इसकी समस्या हो जाती है और घरेलू चिकित्सा के द्वारा इनसे बचने के बहुत सारे उपाय YouTube पे हैं, बहुत से वीडियोज़ हैं, गूगल पे भी बहुत कुछ पढ़ सकते हैं आप लेकिन मेरे हाथ में एक काफ़ी पुरानी 1970 की प्रकाशित ये पुस्तक आयुर्वेद के चमत्कार, जिसको मैं पढ़ता रहता हूँ और बहुत कुछ इसमें से आपको समय समय पे बताने का प्रयास करता हूँ। तो आइए, खांसी का निदान हम घरेलू चिकित्सा के द्वारा कैसे करें। तो पहले सूखी खांसी, सामान्य खांसी जो होती है, इस पुस्तक से मैं आपको इसमें काफ़ी जो वेरिएंट है और उसमें एक एक रोग के लिए बहुत सारे 20, 25, 28, 30 उपाय दिए हुए हैं। मैंने केवल पाँच उपाय सेलेक्ट किए हैं जो किचन में जो सामग्री उपलब्ध है, जिसका प्रयोग करके हम खांसी की, गीली खांसी, सूखी खांसी, सामान्य खांसी की समस्या से निजात पा सकते हैं और अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। तो साधारण खांसी के लिए पहला जो उपाय इसमें लिखा हुआ है, भारंगी, सोंठ और पीपल के चूर्ण में गुड़ मिलाकर खाने से साधारण खांसी ठीक होती है। दूसरा उपाय, त्रिकुटा का चूर्ण शहद में मिलाकर चाटने से सूखी खांसी सामान्य खांसी ठीक होती है। पान में 6 माशा शंख भस्म मिलाकर इसकी पीक निकलने से सामान्य खांसी दूर होती है। और 2 माशा हल्दी फाँकने से, अगर सामान्य खांसी है, बार बार आ रही है, तो हल्दी का पाउडर 2 माशा फाँकिए थोड़ी थोड़ी दूर में, साधारण खांसी की समस्या दूर होगी। और 5वां उपाय है इनका कि काली मिर्च और मुलहटी भूनकर बराबर मात्रा में मिश्री मिलाकर चने के बराबर गोलियां बना लें और 2-2 गोलियां सुबह से लेकर रात तक 3-4 दफ़े उसको चूसनी है, जिससे कि सूखी खांसी, सामान्य खांसी या कफ वाली खांसी, तीनों में इस नुस्खे का फ़ायदा होता है। अब आइए, दूसरा जो इनका नुस्खा है, दूसरी जो समस्या है सूखी खांसी। पहले तो सामान्य खांसी के बारे में मैं 5 उपाय बताए, और अब सूखी खांसी जो होती है वो बार बार परेशान करती है। उसमें तिल और मिश्री पानी में उबालकर पीने से सूखी खांसी दूर होती है। दूसरा उपाय, मुलहटी का चूर्ण शहद के साथ मिलाकर चाटने से सूखी खांसी में फ़ायदा होता है। खाली पान में, पान का पत्ता केवल हो, उसमें अजवाइन रखकर और उसको चबाने से, उसके रस को चूसने से खांसी मिटती है। और अगला उपाय कि वंश लोचन का चूर्ण 1 माशा से 2.5 माशा तक लेकर शहद में मिलाइए और उस चटनी को चाटने से सूखी खांसी दूर होती है। 5वां उपाय है, छोटी पीपल, छोटी इलायची के बीज और सौंठ, ये तीनों चीज़ें 4-4 ग्राम लेकर पीस लें, 100 ग्राम गुड़ में मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना लें और प्रतिदिन सुबह, शाम और रात जो है 1-1 गोली, और अगर खांसी ज़्यादा है तो 2-2 गोली गर्म पानी के साथ निगल लें, इससे काफ़ी आराम मिलेगा। और इसके बाद है कफ और खांसी, गीली खांसी, बलगमी खांसी। काकड़ा, सिंगी और काली मिर्च समान मात्रा में लेकर पीसिए और उसको गोली बनाइए। इस गोली को चूसने से बलगम वाली खांसी में आराम होगा। दूसरा उपाय, कुलंजन और अदरक का रस मिलाकर शहद के साथ 1 चाय चम्मच भर मिलाकर चाटने से बलगम वाली खांसी ठीक हो जाती है। सुबह से लेकर रात तक 3 या 4 बार इसे लेना होगा। और उसके बाद तीसरा उपाय कि
गीली खांसी को ठीक करने के लिए आधा तोला तुलसी के पत्तों के रस में 4 दाने बड़ी इलायची पीसकर शहद के साथ चाटने से भी कफ निकल जाएगा और खांसी ठीक होगी। 5वां उपाय कि हल्दी और समुद्र फल खाने से, दोनों को मिलाकर खाने से और कफ वाली खांसी मिट जाती है। इसके अलावा अगर कफ ज़्यादा है तो उसमें गर्म पानी का भाप लेना भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, जिसका आप ध्यान रखें। और इन जो मैंने अभी आपको उपाय बताए हैं ये आपके घर में मौजूद हैं, और अगर कोई चीज़ नहीं है तो वो पंसारी की दुकान से आसानी से आपको मिल जाएगी। आप उसे मंगा लें, घर में रखें, और जिसको भी ये सामान्य खांसी, सूखी खांसी या गीली खांसी की समस्या हो, इन नुस्खों का प्रयोग करें और इसका लाभ उठाइए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार। और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए मित्रों, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो इसे शेयर करिए, लाइक करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। अपना सपोर्ट करिए।